السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز محتشم اساتذہ کرام، عزیز طلباء و طالبات، آج مجھے ایک مرتبہ پھر پیریا فاؤنڈیشن کالج کے اندر آپ کے ساتھ گفتگو کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. سب سے پہلے تو میں منتظمین کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ایک مرتبہ پھر مجھے موقع دیا کہ میں آپ سے گفتگو کر سکوں. عزیز طلباء، آج کا آپ کے اس ادارے میں حاضر ہونے کا مقصد یہ ہے، ادارہ پیغام محبت کے زیر اہتمام ہم نے گجرات میں مقابلہ حسن قرات، نعت اور تقریر کا انعقاد کیا، اور آپ کے اس ادارے سے جس جوش جذبے کے ساتھ طالبات نے حصہ لیا، میں اس پر اس ادارے کے منتظمین کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. یقیناً اور بھی اداروں نے حصہ لیا اور ہمارا پیغام پوسٹ سے ادارے تک پہنچا. آپ کے اس ادارے سے جو بچے گئے، اب ضروری تو نہیں کہ تمام طلباء جو مقابلے میں حصہ لیں وہی پوزیشن لے کر آتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ مقابلے میں حصہ لینے کے بعد پوزیشن لینا ہی بڑی بات نہیں، مقابلے میں حصہ لینا بڑی بات ہے. بیٹا، ایک دفعہ جب آپ جائیں گے پھر بار بار کوشش کریں گے، تو جو انسان محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، وہ ایک نہ ایک دن منزل کو پا لیتا ہے. اور آپ کے ادارے سے جو طالبات گئی، انہوں نے بڑے اچھے انداز میں تلاوت، نعت اور تقریر کے اندر حصہ لیا. مجھے اس چیز کو دیکھ کر بڑی خوشی محسوس ہوئی کہ اس ادارے کے اندر نہ صرف آپ کو اسباق پڑھائے جاتے ہیں، بلکہ آپ کی تعلیم کے ساتھ آپ کی تربیت کا اہتمام کیا جاتا ہے. تلاوت کے لیے ہبا فاطمہ، بچی جس نے تلاوت کی، یقین جانئے اس نے بہت ہی خوبصورت انداز کے اندر تلاوت کی. مجھے اتنی توقع نہیں تھی، جتنے خوبصورت انداز کے اندر اس بچی کا انداز بھی اچھا تھا اور اس کا تلفظ بھی اچھا تھا. اس کے بعد نعت پڑھی ہے عروج ریاض نے، بڑے خوبصورت انداز میں. کیونکہ میں انتظامی امور میں بھی مصروف تھا، لیکن میرا ایک جنون ہے تو میری کوشش تھی کہ ہر بچے کو میں کچھ ضرور سنوں. تو یہ بچی جب نعت پڑھ رہی تھی تو ایک وہاں پہ مقابلے کے اندر محفل کا سما بن گیا تھا. اتنی خوبصورت انداز میں اس بچی نے نعت پڑھی، اللہ تعالیٰ اس کو مزید برکتیں عطا فرمائے. تیسرے نمبر پر تقریر کی تھی فجر فاطمہ نے. اس بچی نے جب تقریر شروع کی تو میں سمجھ گیا کہ یقیناً تیسری پوزیشن جو ہے یہ بھی بیریا والے لے جائیں گے، لیکن پھر ظاہری بات ہے کہ کچھ نہ کچھ کمزوریاں بچوں میں رہ جاتی ہیں. لیکن بہت اچھا انداز تھا اس بچی کا، الفاظ پر گرفت بھی اچھی تھی اور تقریر کو شروع کرنے کا جو انداز تھا وہ بہت اچھا تھا. تو میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو بیٹا مزید برکتیں عطا فرمائے. چند باتیں تو ضروری، دیکھیں جتنے بھی بچے مقابلے میں حصہ لیتے ہیں وہ سارے تو پوزیشنیں نہیں لیتے. میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ انسان اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے. اب وہ تو مقابلہ ہو گیا، آگے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے. بیٹا، میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں، آپ کی ویڈیوز ریکارڈ ہوئی ہیں، آپ ایسا کریں جنہوں نے تلاوت کی، نعت پڑھی، تقریر کی،
अपनी अपनी वीडियो को बार बार देखें, एक मरतबा, फिर दूसरी मरतबा, फिर तीसरी मरतबा। जितनी मरतबा आप देखेंगे आपको उसमें कोई ना कोई अपनी कमजोरी नजर आएगी। फिर जो खामियां आपको नजर आती है आप अपनी इस्लाह करने की कोशिश करें। मुकाबले के अंदर एक स्कूल से एक बच्चे ने हिस्सा लिया था और बड़ा ही खूबसूरत उसका अंदाज था और मवाज भी बड़ा अच्छा था, लेकिन उसकी पोजीशन नहीं आई। रात तकरीबन 11:30 बजे का टाइम था तो मेरे नंबर पे कॉल आ गई, हमने इतनी अच्छी स्पीच तैयार करवाई तो बच्चे की पोजीशन नहीं आई। उन्होंने मुझे अपनी तकरीर का लिंक भेजा, मैंने चेक किया कि कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि किसी बच्चे का हक मारा गया है। तो मैंने उसकी स्पीच सुनी तो मैं भी इस नुकताए नजर पर पहुंचा कि यकीनन उसकी पोजीशन आनी चाहिए थी। फिर जब मैंने दोबारा उसको सुना तो उसमें गलती ये थी कि उस बच्चे ने कुरान करीम की एक मारूफ आयत गलत पढ़ दी थी। अब उस एक गलती की वजह से उस बच्चे की पोजीशन नहीं आई। इसी तरह एक और स्कूल की बच्ची ने हिस्सा लिया और बड़ी अच्छी उसने तकरीर की, लेकिन उसने टाइम ज्यादा लगा दिया, 7 मिनट से ऊपर उसकी स्पीच थी, जिसकी वजह से उसकी भी पोजीशन नहीं आई। तो बेटा हमें जरूरत है कि अपनी अपनी कमजोरियां, हर इंसान में कोई ना कोई कमजोरी जरूर रह जाती है। तो मैं आपको ये मशवरा दूंगा, पहले तो आप उस वीडियो को बार बार देखें, फिर वो असातिज़ा जिन्होंने आपको तैयारी करवाई है उनके पास वो वीडियो ले जाए और कहें कि टीचर बताएं कि कौन सी कमजोरी थी। तो उससे ये फायदा होगा कि जब दोबारा फिर आप किसी भी इदारे में जाएं या किसी भी मुकाबले में हिस्सा लेंगे तो जो कमजोरियां इस दफा रह गई वो दोबारा आप में नहीं होगी। तो तमाम तलबा सारी बात कोशिश करेंगे बेटा। अच्छा, कुछ तो वो के जिनकी पोजीशन आई, कुछ वो जिनकी पोजीशन नहीं आई, और कुछ वो के जिन्होंने मुकाबले में हिस्सा नहीं लिया। मैं इन तीनों के लिए हाजिर हुआ, पोजीशन वालों की बहुत खुशी, जिन्होंने हिस्सा लिया उनकी मुझे उनसे भी ज्यादा खुशी है। लेकिन इधर आने का मकसद यह है बेटा, हर इदारे के अंदर चंद बच्चे मखसूस होते हैं तिलावत में, नाच में, तकरीर में। अब क्या होता है कि उन्हें पता होता है हमने ही स्टेज संभालना है। अगर 5 क्लास से शुरू किया तो 10 तक स्टेज हमारा है, लेकिन बाकी बच्चे उससे महरूम रह जाते हैं। मेरे हाजिर होने का मकसद ये है कि जिन बच्चों ने अभी तक मुकाबला हुस्न तिलावत नात तकरीर में हिस्सा नहीं लिया, या आप में से जो बच्चे अभी तक स्टेज पर नहीं आए, बेटा आप में से हर किसी को स्टेज पर आना चाहिए। आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? आना चाहिए। तो उसके लिए आप लोग तैयारी करोगे, हर बच्चे के अंदर ये जज्बा हो कि मैं भी स्टेज पर जाऊं, मैं भी वहां पर बोलूं। अगर बेटा आप यहाँ से बड़े अच्छे तरीके से पढ़कर इस इदारे से चले भी जाएं, मैट्रिक करें, दीगर तालीम हासिल करने के बाद आप बहुत ज्यादा डिग्रियां ले लें, तो आपको किसी स्टेज पर बुलाया जाए कि आपका आपके पास जो इल्म है आप उसका इजहार करें या आप किसी दूसरे को फायदा पहुंचाएं, तो अगर आपके पास बोलने का फन नहीं होगा तो क्या आप किसी को फायदा पहुंचा सकेंगे? पहुंचा सकेंगे बेटा? तो आप उस तरह फायदा नहीं पहुंचा सकते। तो इसलिए हर बच्चा ये कोशिश करे कि मैंने तिलावत में, नात में, तकरीर में, दीगर सरगर्मियों में मैंने हिस्सा लेना है, उससे ये है कि आपका मुस्तकबिल रोशन हो सकता है। अल्लाह ताला आप सबको कामयाबियां अता फरमाए, आपके इस इदारे को जिंदगी रात दुगनी तरक्कियां अता फरमाए। जिन बच्चों ने हिस्सा लिया वो मजीद बेटा आगे बढ़ने की कोशिश करें, और इस दफा जो इसके बाद हम मुकाबला करवाएंगे उसमें ये किताब है निसाबे हयात, ये स्पेशल मैंने स्कूल कॉलेज के तुलबाओं तालिबात के लिए लिखी है। इसके पहले 21 मौजूआत मैं स्कूल इंतजामिया से भी इंशाल्लाह मशावरत इस सिलसिले में करूंगा। पहले 21 जो मौजूआत है उनमें क्या क्या मौजू है, वजू के बारे में जो हर मुसलमान के ऊपर सीखना फर्ज है, गुसल के बारे में जो हर मुसलमान के लिए सीखना फर्ज है, और तीसरा है नमाज, नमाज तर्जमे के साथ। मैंने जब गुज़श्ता यहाँ पर हाजिरी हुई थी तो शायद किसी पहलू पर भी मैंने नजर डाली थी,
कि नमाज तजमे के साथ ये हर मुसलमान को आनी चाहिए। हमारा नमाज में दिल नहीं लगता, उसका बुनियादी सबब यह है हम नमाज को पढ़ रहे होते हैं लेकिन हमारे नमाज का तर्जमा नहीं आ रहा होता। तो ये बेसिकली जो तीन मौजूदात इसमें है कि वुजू के बारे में, गुस्ल और नमाज के बारे में, तो ये 21 मौजूदात में से सवालों जवाब की नशिस्त होगी। आप उसकी तैयारी करें ताकि वो सवाल जो है वो हर मुसलमान को आने चाहिए। फिर घर में जो बच्चे कामयाबी हासिल करेंगे उनको भी इंशाल्लाह ये नमाज दिए जाएंगे। तो आप अच्छी कोशिश करेंगे बेटा, सारे तुलबा कोशिश करें, अपनी अपनी इस्लाह करें, अल्लाह ताला सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। मैं गुजारिश करूंगा उन बच्चों से हिबा फातिमा और उर्ज रियाज और फजर फातिमा ये स्टेज पर आए ताकि बाकी तुलबाओं तालिबात के सामने एक दफा इनको फिर इजाजी इनामात से नवाजा जाए। अर्ज करूंगा कि हिबा फातिमा वो बच्ची आगे आए ताकि उसको इजाजी इनाम दिया जा सके। बच्ची ने भी बड़े खूबसूरत अंदाज के अंदर नाच शरीफ पड़ी, उसके लिए भी भरपूर ब्लेसिंग होनी चाहिए। इसके बाद फजर फातिमा, इस बच्ची ने बड़े खूबसूरत अंदाज के अंदर स्पीच की, अल्लाह ताला इसको मजीद बरकतें अता फरमाए। इसके बाद में इदारा पैगाम मोहब्बत की जानिब से बैरिया फाउंडेशन कॉलेज की इंतजामिया के लिए, इनके स्टाफ के लिए कि इन्होंने इतने अहसन अंदाज में तलबा को तालिबात को जारी करवाई, इजाजी सदक पेश करता हूं। वो आए और उन्होंने बच्चों को बड़ी अच्छी गाइडलाइन दी
बड़े अच्छे से समझाया, बच्चों को मोटिवेट किया आगे आने के लिए। सर आप लोगों का बहुत शुक्रिया, और आगे भी जब भी मौका मिला हम इंशाल्लाह ज़रूर आपके इदारे में पार्टिसिपेट करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि हम जीत जाएं। स्टूडेंट्स कम स्ट्रगल चलाएं।